डॉक्टर के पास चेकअप के लिए हम आ चुके हैं क्योंकि बाबू रात भर सोया नहीं था। उसे स्टमक पेन, सर्दी या कफ कुछ तो हो रहा था, हम समझ नहीं पा रहे थे। मुझे लग गई थी भूख तो मैंने थोड़ी सी मूंग की दाल खा ली। यहाँ पर एक लेडी जो है कैंडी क्रश मोबाइल पे खेल रही है। जो बच्चे बड़े हैं उनका वेट यहाँ किया जा रहा है। ये देखिए, ये भाई अपनी बहन को हेल्प कर रहा है और उसका पॉपकॉर्न भी खा रहा है। बड़ी प्यारी बच्ची है, क्यूट सी, मुझे बहुत अच्छी लगी। ये बेटा तो बहुत ही मेहनती है, देखिए खुद उठा के लेके जा रहा है।